एक दिन एक प्यारी रेड कैट जंगल में घूम रही थी। वो थोड़ी देर बाद एक पानी से भरी झील देखती है। रेड कैट अपने प्यासे होने की वजह से लेक के पास जाकर पानी पीने लगती है। तभी उसकी नज़र एक उल्टा पड़ा हुआ कछुआ पर पड़ती है। कछुआ अपनी मदद के लिए रेड कैट को देखता है। रेड कैट बिना सोचे समझे अपनी मदद देने के लिए कछुए को संभालती है और उसे सही से सिद्ध कर देती है। कछुआ खुशी लाल बिल्ली से कहता है, बहुत बहुत धन्यवाद। ये सुनकर रेड कैट का दिल खुशी से भर जाता है और दोनों फिर अच्छे दोस्त बन जाते हैं।